कुछ दिनों से मेरा पीसी बहुत ज़्यादा ही स्लो चल रहा था, तो मैंने उसके लिए यह हार्ड डिस्क हटा के एक 128 GB का SSD मंगाया है। देखते इससे कितनी स्पीड बढ़ती है इसकी। मैंने इसको लगा लिया, अब देखता हूँ इसको चालू करके कि जैसा कि मैंने लगाया और इसमें इसने 128 GB हार्ड डिस्क SSD डिटेक्ट कर लिया है। देखो यहाँ पे इसको फॉर्मेट कर लेते हैं हम, देखते हैं कितनी स्पीड से फॉर्मेट होता है ये 64 बिट। विंडो लोडिंग में तो उतना ही टाइम ले रहा है, बट इसको एक बार फॉर्मेट होने के बाद मैं आपको बताता हूँ कि क्या स्पीड में फ़र्क पड़ा है। जैसा कि गाइस आप देख रहे हो, मैंने विंडो इंस्टॉल कर दिया है। अब देखते हैं कितने टाइम में अपना पीसी चालू होता है। ये मैं चालू कर रहा हूँ।